समय के प्रारंभ में परब्रह्म के दो भाग हुए, पुरुष और प्रकृति। पुरुष ने अपने आप को तीन भागों में विभाजित किया, सृजन करता ब्रह्मा, वहन करता विष्णु और विलीन करता मैं। इन तत्वों को शक्ति प्रदान करने हेतु प्रकृति ने स्वयं को तीन भागों में विभाजित किया, लक्ष्मी, सरस्वती तथा शिवा। इन तीनों शक्तियों के तीन तीन रूप बने, जो तीनों प्रकार से सृजन, वहन और हरण का कार्यभार संभालते हैं। इनके ये 9 रूप ही 9 दुर्गा हैं।